इस मौसम में गन्ना खाने का अपना ही मजा है। चलते हैं फिर बैठ के खाते हैं गन्ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या कनाबुदु एक नस्ताइन लाखों करोड़ों दू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग करते हैं शुरू। तो चले फिर आगे करते हैं व्लॉग शुरू। बांस बैम्बूस ठंडी हवा चल रही है। हाँ जी, और हम चारा लेने आए हैं। वड़ लेंगे आज के नहीं? वड़ कितने तेरे सामने ही नहीं। 4 घंटे हो गए। तो मैं अपना क्यों आना है? देख कौन फॉलो कर रहा है हमें। आ जा। Keep following us. आजा हीरे। किक पड़ी इसकी।
हीरे आजा, ओए आजा। अभी मैं आराम से चल रहा हूँ और अभी मैं तोड़ने हैं और ये मेरे पीछे ही आ गए। तोड़ते हैं गन्ना एक। तोड़ लिया। जवान का काम देख, ये बारिश में गन्ने खाएंगे हम, फ्रेश फ्रेश। हीरे आजा। इस मौसम में गन्ना खाने का अपना ही मजा है। चलते हैं फिर, बैठ के खाते हैं गन्ने। फुल ठंडा गन्ना, ये बिल्कुल। ऊपर से बारिश, ऊपर से हम बाहर बैठे हैं। की मतलब किन बार जाके मेरा आज का व्लॉग उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसका लिंक अपने दोस्त के साथ शेयर जरूर कीजिए। खुश रहिए, खुश रहने के बहाने ढूंढिए। अल्लाह हाफिज़।